हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल मम्मी की रसोई। आज मैं आपके लिए जो रेसिपी लेके आई हूँ वो है सीरा। सीरा जो है बहुत ही फायदेमंद होता है और सर्दी खांसी में जो ये बहुत ही फायदा करता है। जिसको जुकाम लगा हो, खांसी लगी हो, उस टाइम अगर आप ये गरम गरम बना कर देंगे तो ये बहुत ही फायदा करता है। चाहे वो बच्चे हों, बूढ़े हों, बड़े हों, सबको ये फायदा करता है। तो आप सर्दी खांसी में ये बच्चों को सबको बना कर दें ये सीरा। और जिस लेडीज़ की डिलीवरी होती है उनको भी ये बहुत ही फ़ायदा करता है। डिलीवरी के बाद आप इसे सुबह या शाम को आप ये गरम गरम सीरा बनाकर अगर आप देंगे तो उनके अंदर सिकाई भी होती है और सफाई भी होती है। और ये ताकतवर रेसिपी है तो ये बहुत ही फ़ायदा करता है। तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है ये जो मैंने बनाई है। ये देखिए, इसमें ड्राई फ्रूट वगैरह सब कुछ पड़ा हुआ है और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कैसे बनाएंगे हम सीरा रेसिपी। देखिए, हमने फ्राई पैन रख दिया है और हम इसके लिए चाशनी बनाएंगे। हमें 2 कप सीरा बनाना है तो हम 2 कप सीरे के लिए हम 1.5 कप पानी डालेंगे। देखिए, हमने 1.5 कप पानी डाल दिया है और इसकी जो चाशनी बनानी है हमको, तो इसके लिए हमको इसमें चीनी डालनी पड़ेगी। ये हमने 1 चम्मच और 2 चम्मच चीनी डाल दी है चाशनी बनाने के लिए। तो अब ये सीरे के लिए जो है चाशनी बन रही है। जब तक ये बॉईल होगी तब तक हम जो है आटे को भून लेंगे। तो चलिए हम आटे को भूनते हैं। देखिए, हमने कढ़ाई रख दी है, इसमें हम घी डालेंगे। हमें 2 कप सीरा बनाना है तो हमें कम से कम ये 2 चम्मच घी डालना है। और 2 चम्मच जो है हमको इसमें आटा डालना है। ये 2 चम्मच हमने आटा डाल दिया और इसको अब हम भून लेंगे। देखिए, हमें अच्छी तरीके से आटे को भून लेना है। सीरा बनाने के लिए हमें सिर्फ 2 चम्मच आटे की जरूरत होती है और इसमें हम ज्यादा आटा नहीं डालेंगे। और सिम आंच पे, मतलब स्लो आंच पे ही हम इसको भूनेंगे, धीरे धीरे आराम से अच्छे से, ताकि ये अच्छे से भुन जाए आटा। आटे का कलर जो है जब ब्राउन हो जाए, डार्क ब्राउन, तब हम जो चाशनी है इसमें मिक्स करेंगे। 2 चम्मच आटा हमने डाला है, देखिए, और घी भी जो है वो हमने 2 चम्मच डाला है। चाशनी में हमने 1.5 कप पानी डाला है और उसमें 2 चम्मच चीनी हमने डाल दी है। और ये जो इसको सीरा कहते हैं, बिल्कुल ये पतला पतला चाय की तरह बिल्कुल बनता है, बहुत ही। और ये बहुत ही फायदा करता है खांसी जुकाम में, ये बहुत ही फायदा करता है। और देखिए, ये काजू बादाम है, मैंने जो ये चॉप कर लिए थे, इसको भी हम इसमें डालकर हल्का सा फ्राई करेंगे। देखिए, इनको भी हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है। देखिए, ये सौंठ का पाउडर है ये थोड़ा सा हम ये भी डाल देंगे इसमें। बिल्कुल थोड़ा सा हमें इसमें डालना है कि इससे जो खांसी जुकाम में बहुत ही फायदा करेगा। देखिए, अब ये जो ड्राई फ्रूट है वो भी हमारे अच्छे से देखिए फ्राई हो गए हैं और कलर भी देखिए बिल्कुल ब्राउन, डार्क ब्राउन हो गया है। अब जो है चाशनी जो है हमारी बनकर देखिए बिल्कुल तैयार है। हमें बिल्कुल बस चीनी घुल जाए, हमारी चाशनी बन गई। अब हम इसको इसमें धीरे धीरे मिक्स कर देंगे। देखिए, ये सीरा बनकर बिल्कुल तैयार हो गया। देसी घी में ही इसको बनाइएगा, बहुत ही
फायदेमंद होता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। देखिए, थोड़ा सा और इसको हम पका लेंगे पानी डालने के बाद, चाशनी जो हमने डाली थी। देखिए कितना पतला पतला बिल्कुल बना है। और जब हम इसको धीरे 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 गरम गरम पियेंगे तो ये बहुत ही फायदा करेगा। जो सर्दी में जुकाम खांसी, जो आजकल का जो मौसम है, ये बहुत ही सबको जुकाम खांसी दे रहा है, तो इसमें अगर हम ये पियेंगे तो बहुत ही फायदा करेगा और बहुत जल्दी हमारा जुकाम जो है वो सही हो जाएगा, खांसी जो है हमारी सही हो जाएगी। और एक बात और है, जो ये जिन लेडीज की डिलीवरी होती है और उसके बाद डिलीवरी के बाद वो भी अगर इसको रात को सोते वक्त या सुबह उठकर इसको अगर पिए तो उसमें क्या होता है, उनके पेट की बहुत अच्छे से सकाई हो जाती है और अच्छे से सफाई भी होती है, सिकाई भी होती है, सफाई भी होती है और बहुत ही ताकतवर ये चीज है। तो इसको आप अपने घर में जरूर बनाएं, बच्चों को भी दें, जिन्हें सर्दी है खांसी है उनको आप सबको, बच्चे बड़े बूढ़े सबको आप बना कर दें, ये सबको फायदा करेगा। क्योंकि मुझे भी इस टाइम सर्दी खांसी लगी है तो मैंने कहा चलो मैं गरम गरम बना कर पीऊंगी, तो मैंने कहा चलो ये वीडियो जो है मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। देखिए कितना अच्छे से ये बॉयल हो गया, बिल्कुल बढ़िया बन गया है। अब हम इसको कप में डालकर सर्व करेंगे। चलिए देखिए, सीरा जो रेसिपी है वो बनकर तैयार हो गया है सीरा, और बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बना है। और जब हम इसको धीरे धीरे सिप सिप करके हम पियेंगे तो हमारा जो जुकाम है और जो हमारी खांसी है वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। कम से कम 2-4 दिन में तो हमारा जुकाम खांसी ठीक हो ही जाएगा, नहीं तो वैसे तो महीनों लग जाते हैं, ठीक नहीं होता है। तो आप इसको जरूर बनाएं और सबको पिलाएं इस टाइम, क्योंकि ये जो मौसम चेंज हो रहा है इसमें सबको वायरल हो रहा है, तो वायरल में आप ये गरम गरम सीरा जो है बना कर देंगे तो सबको बहुत ही अच्छा भी लगेगा और टेस्टी भी है। तो अगर मेरी रेसिपी आपको ये पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको सीरा रेसिपी कैसे लगी। थैंक यू।